اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، پروگرام کرائم واچ میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، اور ہمیشہ کی طرح اسی دعا کے ساتھ پروگرام کا آغاز کرتے ہیں کہ پروردگار ہمیں سچ کہنے اور سچ سننے کی توفیق عطا فرما۔ آج بھی جرم کی بہت سی کہانی اور مجرموں کے انجام لے کر حاضر ہوئے ہیں۔ جو آج کا رن ڈاؤن ہے اس کے اندر نواز شریف کی بیرون ملک روانگی کا معاملہ شامل ہے۔ عدالتوں نے کیا کہا، حکومت کیا کر رہی ہے، ای سی ایل سے نام کیسے نکلے گا، کابینہ کے اندر انتشار کیوں ہے، پھر آصف علی زرداری کی صحت سے متعلق بھی بات کریں گے، اور پھر جیلوں کے اندر قیدیوں کی صورتحال پر بھی بات کریں گے۔ فردوس عاشق اوان اور غلام سرور اوان کے حوالے سے توہین عدالت کے نوٹسز جاری ہوئے ہیں، ان نوٹسز کے اندر عدالت کیا کہتی ہے، کیا توہین عدالت کی ہے ان وزراء نے، اس کے علاوہ جرم کی کہانیاں کچھ اور بھی ہیں جو پروگرام کے اندر شامل کریں گے۔ آغاز کرنا ہے پروگرام کا، اور اس سے پہلے اپنے پینلس کا آپ کے ساتھ تعارف کروانا چاہوں گا۔ بیرسٹر اسلم شیخ ہمارے ساتھ آج پروگرام کے اندر شامل ہیں، اپنے شعبے سے متعلق اپنی آرا کا اظہار کرتے رہیں گے۔ آغاز کریں گے میاں محمد نواز شریف کے ساتھ، بیرون ملک روانگی ان کی التوا کا شکار ہے۔ آج لاہور ہائی کورٹ کے اندر بھی ایک رٹ پٹیشن فائل کر دی گئی ہے، جس کے اندر یہ استدعا کی گئی ہے، درخواست کی گئی ہے، مطالبہ کیا گیا ہے کہ میاں محمد نواز شریف کو بیرون ملک جانے سے روکا جائے۔ یہ درخواست کس نے دائر کی ہے، کب اس کی سماعت ہوگی، ہمارے ساتھ ہمارے رپورٹر نعیم اختر موجود ہیں، ان سے جان لیتے ہیں۔ جی نعیم اختر۔ جی بالکل صاحب، جی بالکل رائے صاحب، سابق وزیر اعظم نواز شریف کو بیرون ملک جانے سے روکنے کے لیے لاہور ہائی کورٹ میں درخواست دائر کر دی گئی ہے۔ درخواست بریسٹر سید محمد جوید اقبال جعفری نے دائر کی ہے، نواز جس میں موقف اختیار کیا گیا ہے کہ نواز شریف منی لانڈرنگ میں ملوث رہے، ان کے خلاف متعدد مقدمات زیر التواء ہیں۔ نواز شریف کو بیمار قیدیوں کے برعکس علاج کے لیے بیرون ملک بھجوانا امتیازی سلوک ہے۔ حسین حقانی کی طرح نواز شریف بیرون ملک جا کر واپس نہیں آئیں گے۔ نواز شریف منی لانڈرنگ کے ذریعے حاصل کی گئی بیرون ملک میں مقیم بچوں کے نام کرنا چاہتے ہیں، اس لیے وہ باہر جانا چاہتے ہیں۔ نواز شریف نے منی لانڈرنگ کے ذریعے قومی خزانے کو ناقابل تلافی نقصان پہنچایا ہے۔ نواز شریف نے ایم ایل کانسی کو امریکہ کے سپورٹ کرنے میں بھی ملوث رہے۔ نواز شریف نے غیر قانونی طور پر ملکہ برطانیہ سے سر کا خطاب بھی حاصل کیا، سر کا خطاب واپس لینے کے لیے لاہور آئی۔ بہت بہت شکریہ نعیم اختر آپ کا۔ کابینہ کیا فیصلہ کر رہی ہے، ای سی ایل سے نام نکالنے کا پروسیس کیا ہے، یہ ہم اپنے لیگل ایکسپرٹ کے ساتھ ڈسکس کریں گے۔ جبکہ اس حوالے سے کابینہ انتشار کا شکار نظر آتی ہے، کابینہ کے اندر اختلافات نظر آتے ہیں نواز شریف کی بیرون ملک روانگی کے حوالے سے۔ کیا یہ آئی واش ہے، کیا حکومت یہ چاہتی ہے کہ وہ میاں محمد نواز شریف کی بیرون ملک روانگی سے متعلق یہ تاثر دے سکے کہ انہوں نے اس حوالے سے بہت زیادہ سوچ وچار کی ہے، احکامات کہیں سے نہیں ہے، کیا وہ یہ تاثر دینے میں کامیاب ہو پائیں گے؟ پہلے آپ کو شارٹ سنواتے ہیں فواد چودھری کا، فواد چودھری نے اس حوالے سے کیا کہا وہ سن لیجیے۔ میرے سے میری ذاتی اوپینین پوچھیں گے تو باہر جانا تو بڑی ذاتی کی بات ہے۔ اگر آپ اس طرح سے نواز شریف صاحب باہر جائیں اور پھر جو ہے یہ کہا جائے کہ پاکستان کے اندر وہ یعنی اتنے مصروف رہے ہیں غریبوں کے ہسپتال بنانے کے لیے کہ اپنے لیے ہسپتال نہیں بنا سکے، تو پہلے تو مجھے لگتا ہے کہ ان کو معافی مانگنی چاہیے پی ایم ایل این کو اس بات کے اوپر قوم سے کہ وہ ایک ایسا ہسپتال نہیں بنا سکے جہاں پہ نواز شریف صاحب کا علاج ہو سکے۔ یہ 30 سال کے اقتدار کے بعد مسلم لیگ نون کا ایک نیریٹو ہے کہ نواز شریف صاحب کو اس لیے باہر بھیجا جائے کہ پاکستان میں ہسپتال نہیں ہے۔ میں اگر فرینکلی نواز شریف صاحب کی جگہ ہوں یا پی ایم ایل این کی جگہ ہوں تو میں تو مر جانا بہتر۔ میں جزوی طور کے اوپر اگر دیکھا جائے تو فواد چودھری کی بات درست ہے کہ اگر مسلم لیگ نون اتنا عرصہ اقتدار میں رہنے کے باوجود کوئی ایک ایسا ہسپتال نہیں بنا سکی جہاں میاں محمد نواز شریف کا علاج ہو سکے، تو پھر ان کا دوبارہ اقتدار میں آنا کیا معنی رکھتا ہے؟ کابینہ کے اندر کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو مفاہمت کے قائل ہیں، لیکن اگر ہم بات کریں پنجاب کے گورنر کی، جو اگرچہ کابینہ کا حصہ نہیں ہے، وہ وفاق کا حصہ کنسیڈر ہوتے ہیں، چودھری سرور میاں محمد نواز شریف کی بیرون ملک جانے کے سب سے بڑے وکیل نظر آتے ہیں۔ چودھری سرور گورنر پنجاب کا کیا کہنا تھا سنیے۔ اس بات پہ بلیو ہے کہ ہم نے اس کو پولیٹکس میں اس کو نہیں لانا ہے۔ ڈاکٹروں نے، میڈیکل بورڈ نے یہ کہا ہے کہ ان کا علاج جو ہے ملک میں تشخیص پاسبل نہیں ہے، ان کو علاج کے لیے باہر جانا چاہیے۔ جی چودھری سرور کا یہ کہنا تھا کہ میاں محمد نواز شریف کو بیرون ملک جانے کی اجازت ملنی چاہیے۔ اب پنجاب کی مشیر صحت یاسمین راشد کیا کہتی ہیں؟ یاسمین راشد نے ڈاکٹرز کی آرا بتائی، ان کا کہنا یہ تھا کہ تاحال رپورٹ مکمل طور پر نہیں ملی، وہ رپورٹ ملے گی تو انفارم کیا جائے گا۔ یاسمین راشد کا کیا کہنا تھا سن لیجیے۔
हम भी हंगामी बुनियाद पे ही काम कर रहे हैं ना, उनकी जो प्रॉब्लम है उसको भी हम सॉर्ट आउट करने की कोशिश इसीलिए कर रहे हैं कि जब हमारे पास सारी डिटेल रिपोर्ट तैयार हो गई तो हम भी फिर इस कंडीशन में जवाबदेह हो ना वहाँ इन मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर को कि अगर आप मुनासिब समझेंगे इन कंडीशंस की वजह से तो फिर आपकी डिसीजन आप इनको भेजना चाहते हैं नहीं। इस डायबिटिक और पर्टिकुलरली अनकंट्रोल्ड डायबिटिक जो है ना उसके अपने मसले मसाइल बहुत होते हैं और मेरा ख्याल है अब तो आप लोगों को खुद शुगर की बीमारी के बारे में बतेरा समझ आ गई है कि उसका असर गुर्दे पर भी होता है, उसका असर दिल के पट्टों पर भी होता है। ये दो बातें। तीसरी इंपॉर्टेंट ये चीज़ है कि उनके किडनीज का फंक्शन जो है वो भी कॉम्प्रोमाइज है। जी, डॉक्टर यास्मीन राशिद भी हामी नजर आती हैं और ताज़ा तरीन इतलात ये हैं कि रिपोर्ट जो है वो सेहत डिपार्टमेंट की जानिब से हेल्थ डिपार्टमेंट ने आगे फॉरवर्ड कर दी है लेकिन वफाकी काबीना को ये रिपोर्ट नहीं पहुंची, लेकिन नैब को ये रिपोर्ट पहुंच चुकी है जिनकी दरख्वास्त के ऊपर नवाज शरीफ का नाम ECL के अंदर डाला गया था। ECL से नाम निकालने का तरीकाकार क्या है, आइन और कानून इस हवाले से क्या कहता है? बैरिस्टर असलम शेख हमारे साथ मौजूद हैं। बैरिस्टर साहब, पाकिस्तानी कानून क्या कहता है, ECL में नाम किस तरह निकाला जा सकता है? इसके लिए ये मुकम्मल तौर पर जो जवाबदीद है वो वफाकी हुकूमत की है कि किसी भी लम्हे पर वो ये समझें कि कोई शख्स जो है वो मुल्की सालमियत के खिलाफ है या किसी संगीन जुर्म में मुलव्वस है जिसका मुल्क के अंदर रहना ज़रूरी है और कानून का वो सामना करे तो उसका नाम जो है वफाकी जो वजीर हैं, वजीर दाखिला हैं हमारे, वो उनकी रिक्वेस्ट के ऊपर वफाकी काबीना जो उसकी मंजूरी देती है और उसका नाम उस लिस्ट में आ जाता है। अब मियाँ नवाज शरीफ साहब के केस में सूरत हाल ये है, चूँकि अदालतों से इसी बुनियाद पर उन्हें ज़मानत मिली है कि वो बैरून मुल्क इलाज के लिए जाना चाहते हैं और उनकी तमाम जो मेडिकल रिपोर्ट्स हैं वो अदालत से चेक हो चुकी हैं, जहां पर किसी भी तरह से इन मामलात के ऊपर वफाकी हुकूमत ने और नैब ने कोई एतराज़ नहीं किया। ये सब रिकॉर्ड का हिस्सा है। लेकिन अपना शेख साहब, दोबारा नैब की जानिब से एतराज़ आया है और मशीर सेहत भी ये कहती हैं कि जो हमें रिपोर्ट भिजवाई गई थी मेडिकल बोर्ड की जानिब से उसमें एक जुमला लिखा हुआ था कि जी इनको इलाज के लिए बैरून मुल्क जाना चाहिए, हमने उनको दोबारा कॉल किया है और उन्हें कहा है कि क्या क्या बीमारियाँ हैं, कौन से टेस्ट करवाने मकसूद हैं, मुकम्मल डिटेल रिपोर्ट भिजवाई जाए। और वो रिपोर्ट शुनीद ये है गैर मुसद्दका इत्तला के मुताबिक कि वो नैब को मिल गई है। ये सारे मामला फिर कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट में आते हैं जब आपके पास डिसीजन आ गया कोर्ट का और उसके अंदर ये सारी शवाहिद जो हैं ये पड़े गए और उनके ऊपर फैसला आ गया, तो अब वफाकी हुकूमत हो या नैब हो वो इस तरह से रखना अंदाजी नहीं कर सकता। अगर इनको किसी भी मामले में कोई शक नज़र आता है, कोई रिपोर्ट में कोई एम्बिग्विटी है, तो ये वापस कोर्ट के पास जाएंगे, वहाँ क्लैरिटी लेंगे कि ये मामला हैं जिसके चांसेस बहुत कम हैं। मामला ये है कि आप देख रहे हैं गुज़श्ता काफ़ी दिनों से इन मामलात के ऊपर सियासी सुबकी हासिल हो रही है मौजूदा गवर्नमेंट को, अब उसको मिटाने के लिए वो इस तरह की रखना अंदाजी कर रहे हैं, जो पिटिशन्स फाइल हुई हैं या उसके अलावा अब ये कि वो बॉल कभी नैब के पास फेंक रहे हैं और कभी वफाकी हुकूमत के पास, तो ये मामलात मेरा नहीं ख्याल कि ये इनके कंट्रोल में आएंगे। पर सब जो मैं चीज़ समझना चाह रहा हूँ, आप माशाल्लाह एक्सपर्ट हैं, हम तालबेल हैं कानून के, जानना ये चाह रहा हूं कि अदालत ने तो ये अहकाम दिए हैं कि इनकी जमानत कबूल कर ली गई, जमानत कबूल की गई है मेडिकल ग्राउंड्स के ऊपर, ECL में नाम निकालने का मामला अदालत के रूबरू जेर समात नहीं? सूरत ऐसी है कि अगर ये मामला वहां पर जेर समात नहीं आया तो एक अलहदा से पिटिशन फाइल करनी पड़ेगी, उस पिटिशन में इनको फरीक बनाया जाएगा कि हमें अदालत से ये जो जमानत इसी ही बुनियाद पर मिली है कि हमने मेडिकल अपनी जो सूरत हाल है उसको बैरून मुल्क चेक करवाना है और उसके सेहत की जो सूरत हाल वो इंतहाई ख़राब है, तो उसकी बुना पर नई पिटिशन भी फाइल की जा सकती है। लेकिन मेरा ये प्रोग्रेटिव तो फेडरल कैबिनेट का है। एब्सोल्युटली ये प्रोग्रेटिव बिल्कुल फेडरल कैबिनेट का है, वजीर दाखिला साहब का है, वफाकी काबीना इस पर एक्शन लेगी और ले लेना चाहिए था, लेकिन मैंने जैसे कहा कि सियासी सूरत हाल चूँकि दिन ब दिन चेंज हो रही है, आज़ादी मार्च है, वो प्रेशर है सोशल मीडिया और जो पब्लिक मीडिया उसके ऊपर ये आप देख रहे हैं कि मामलात गवर्नमेंट के अगेंस्ट जा रहे हैं, तो अब वो ये चाह रहे हैं कि किसी तरह इस मामले को कोई ऐसी जान बख्शी करवाई जाए कि हमारे जो मामलात हैं वो ख़राब ना हो। और खान साहब ने बड़े बयान भी तो दिए थे, NRO नहीं करूंगा और मुसलसल दे रहे हैं, गले में पड़ रहे हैं। जी एब्सोल्युटली मुसलसल बयान दे रहे हैं। अब डे बिफोर यस्टरडे देखें कि वो वहाँ पर भी उन्होंने एक अपना सीरत कॉन्फ्रेंस में ये कहा है कि इस तरह से मैं NRO नहीं दूंगा, लेकिन मामला तो NRO में और ये इस तरह के मामलात के अंदर कोई फर्क महसूस होता है, क्योंकि PMLN भी ये कहती है NRO नहीं हुआ, हुकूमत भी कहती है NRO नहीं देंगे, तो इस मामले को हम क्या कहेंगे, NRO का मतलब क्या है?
एनआरओ का ये मतलब ये लेना चाह रहे हैं कि हमने किसी तरह भी अदालती अहकाम को अब नहीं मानना। एनआरओ तो हुआ ना जी, नेशनल रिकॉन्सिलिएशन ऑर्डिनेंस। जी बिल्कुल, अब वो अब चुके एक एक, एक, एक तो ये रिकॉन्सिलिएशन नहीं है, ये मुफाहमत की जाने कदम वो है? ये दोनों तरफ से फंस गई है गवर्नमेंट, जो मौजूदा गवर्नमेंट है दोनों, क्योंकि वो ये चाह रहे थे कि ये सारा मामला जो है वो अदालत से हमारी फेवर में आए जिस तरह पहले आया था। अब अगर एक तरफ देखा जाए, अगर अदलिया आज़ाद है जिसके बकौल इन्होंने इन तमाम मुलजमान को सजाएं दी, अब उन्हीं अदालतों ने इन मुलजमान के हालात व वाक़यात को देखते हुए, सेहत के बुनियादी जो मसाइल उनको देखते हुए, उनको आर्जी तौर पर ज़मानत दी है, जिसके वजह उन्होंने मचल के उनकी ज़मानत नामे दाखिल करवाए गए हैं, उनसे श्योरिटीज़ ली गई हैं कि वो वापस आएंगे, कानून को सामना करेंगे, अदालतों का सामना करेंगे। तो अब इन गवर्नमेंट के लिए ये काफ़ी जो मुश्किल सूरत हाल बन गई है कि उन्हीं अदालती फैसलों को जिसके ऊपर वो बुनियाद बनाकर बड़े लंबे चौड़े बुलंगो बांग दावे करते रहे हैं, अब वही अदालतों से फैसले जब उनके खिलाफ आए हैं, तो अब ये उनके लिए आप देखें एक अजीब तमाशा बना हुआ है कि हर पोर्टफोलियो का जो मिनिस्टर है डिफरेंट, वो इस मामले में बयानबाजी कर रहा है। दो को तौहीन अदालत के नोटिस जारी हो चुके हैं, अब आप दूसरे बाकियों को देखें वो भी इस तरह की बात कर रहे हैं। तो मुझे ये समझ में आ रहा है कि ये मामला जो है अब कानूनी अदालती से निकलकर ये सियासी मामला लेके जाना चाहते हैं, जबकि सारे पॉइंट स्कोरिंग इनके अगेंस्ट चले गई है। और शायद तो यही वजह है कि अदालत ने कहा था कि इस किस्म के मामलात अदालतों के अंदर नहीं आने चाहिए, ये प्रोगेटिव फेडरल कैबिनेट का है, पंजाब हुकूमत का है, बेहतर ये था कि ये वहां पर ही इस मामले को शटल डाउन कर लेते। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की सेहत को बुनियाद बनाकर बहुत सी बातें की जा रही हैं, कुछ लोग कह रहे हैं ये एनआरओ का ही एक नेमुल बदल है और नवाज शरीफ की सेहत को किसी किस्म के खदशात लाक नहीं है। दूसरी जानब मेडिकल रिपोर्ट्स और इस मुल्क के जयद डॉक्टर स्पेशलिस्ट इस बात की तस्दीक कर रहे हैं कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की सेहत को शदीद किस्म के खतरात लाहक हैं। और अगर हम बात करें कि क्या सिर्फ कोटलखपत के इस कैदी को ही सेहत के खतरात लाहक थे, बाकियों को नहीं है, तो यह भी गलत होगा, क्योंकि कोटलखपत जेल के अंदर अद्वियात इस वक्त मुयसर नहीं है। 5000 से जायद कैदी ऐसे हैं जिनको अद्वियात की जरूरत है और जेल के अस्पताल के अंदर कोई मेडिसिन मौजूद नहीं है, हत्ता के पैनाडोल और डिस्प्रीन जैसी जो अद्वियात हैं जिनको बुखार के लिए इस्तेमाल किया जाता है, वहां पर उन लोगों के लिए यह अद्वियात भी मुयसर नहीं है। क्या जेल खाना जात के आईजी इस हवाले से कोई वजाहत करना पसंद करेंगे? अगर वो वजाहत करेंगे तो डेफिनेटली हम उसे अपनी टेलीविजन स्क्रीन का हिस्सा बनाएंगे। क्या हुकूमत इस हवाले से जवाब देगी कि क्या नवाज शरीफ की सेहत, नवाज शरीफ की जिंदगी जेल के दीगर कैदियों से अहम है, बालातर है या नहीं? हमारे साथ बैरिस्टर असलम शेख हैं, तो क्यों ना मौके का फायदा उठाया जाए। बैरिस्टर साहब, क्या सिर्फ जेल के अंदर कैद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की सेहत की जामन हुकूमत है, बाकी कैदियों के हवाले से कोई लायबिलिटी, कोई जिम्मेदारी नहीं हुकूमत की? हर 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 जो पाकिस्तानी शहरी है वो कैद में हो या कैद में ना हो, उसकी सेहत की, उसकी ज़िंदगी की जमानत जो है वो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान जो है वो ज़िम्मेदार है, और इसकी जो जो गारंटी है वो हमारा आइन हमें प्रोवाइड करता है। अब सूरत हाल ये है कि इंटरेस्टिंग, जैसे ही आज एक पटिशन ये आई है और एक दूसरी पटिशन इंटरेस्टिंगली ये भी आई है कि पूरे पाकिस्तान में 10,000 ऐसे मरीज़ जो जेलों में मौजूद हैं जो कि संजीदा किस्म की बीमारियों में मुबतला हैं, जिनमें दिल की बीमारियां और बाकी बीमारियां हैं, तो क्यों ना उन सारे मामलात के केसेस जो हैं वो उठाए जाएं और उनको भी रिलीफ दिया जाए इसी तरह का, कम अज़ कम उनको पाकिस्तान के अच्छे हॉस्पिटल्स में जो उनका इलाज करवाया जाए और उनके मामले, मेरे ख्याल से ये बहुत अच्छा इकदाम है। ये फ़ायदा ना सिर्फ मियाँ नवाज शरीफ साहब को मिलना चाहिए था बल्कि बाकियों को बहुत पहले मिलना चाहिए था, चूँकि हर शहरी जो है वो कानून में बराबर है, तो अगर इस तरह से भी बाकी कैदियों को इस तरह मामलात में सहूलत मिल जाए तो ये बहुत बड़ा अच्छा इकदाम होगा। फैसल वाडा जो वफाकी वजीर है, उनकी बात अहम तसव्वुर की जाती है काबीना के अंदर, क्योंकि वजीर आजम के वो बहुत ज्यादा करीब तसव्वुर किए जाते हैं। आज उनका ट्वीट भी एक मंजरे आम पर आया है जिसमें उन्होंने बात की है एक पाकिस्तान की, उन्होंने कहा दो नहीं एक पाकिस्तान होना चाहिए, नवाज शरीफ का इलाज पाकिस्तान के अंदर ही होना चाहिए। दावा उनका बड़ा खूबसूरत है, बात उनकी कमाल की है कि एक पाकिस्तान होना चाहिए, लेकिन एक पाकिस्तान के अंदर फिर कानून भी सबके लिए एक होना चाहिए। क्या उनकी काबीना पाकिस्तान तहरीके
انصاف کے اس بنیادی نقطے کے اوپر، بنیادی منشور کے اوپر عمل درآمد کر سکے گی؟ وہ عمل درآمد جس کا وعدہ انہوں نے اقتدار میں آنے سے پہلے کیا تھا، اور دعویٰ تھا دو نہیں ایک پاکستان، کیا جیل کے باقی قیدیوں کو بھی علاج معالجے کی مفت سہولت میسر آ سکے گی؟ ان میں سے کسی قیدی کو بیرون ملک بھیجنا ہوگا تو کیا حکومت بھجوا پائے گی، یا پھر ان کے اوپر امبارگوز لگتی رہیں گی، ان کے خلاف جو ہے حکومت کیس جو ہے وہ پٹ کرتی رہے گی اور مخالفت کرے گی ان کے علاج معالجے کی؟ اگلی کہانی کی طرف آپ کو لیے چلیں۔ اگلی کہانی کا تعلق آصف علی زرداری کے ساتھ ہے۔ آصف علی زرداری بھی اچھے بھلے تھے جیل میں جانے سے پہلے، لیکن جیل میں جاتے ہی بیمار ہو گئے۔ ان کی صحت سے متعلق بھی پاکستان پیپلز پارٹی کو شدید خطرات اور خدشات لاحق ہیں۔ ہمارے ساتھ اس وقت ہمارے رپورٹر علی اقبال موجود ہیں۔ علی اقبال سے جان لیتے ہیں کہ آج پیپلز پارٹی کے رہنما کیا کہتے نظر آ رہے ہیں، اور پاکستان پیپلز پارٹی کے وکلا نے اور بلاول بھٹو زرداری نے اپنے والد سے جو ملاقات کی، اس ملاقات کے اندر کیا نتیجہ نکلا؟ جی علی اقبال۔ جی بالکل رائے صاحب، آج پیپلز پارٹی کے جو رہنما ہیں قمر زمان قاہرہ، چوہدری منظور، ان کی جانب سے ہنگامی طور پہ ایک پریس کانفرنس کی گئی تھی، جس میں ان کا یہ کہنا تھا کہ حکومت نے جو سیاسی مخالفین کی صحت کھیل رہی ہے، اور آصف زرداری کی صحت جو انتہائی خراب ہے، اور صورتحال یہ ہے کہ ان کو جو ان کے ذاتی معالج ہیں ان سے بھی نہیں ملنے دیا جا رہا، ان کو بورڈ میں شامل نہیں کیا جا رہا۔ جو میڈیکل بورڈ بنایا گیا آصف علی زرداری کی صحت کے لیے، ان نے مطالبہ کیا کہ فوری طور پر جو ہے ایک ایسا بورڈ بنایا جائے جس میں آصف علی زرداری کے جو اپنے ڈاکٹرز ہیں ان پر مشتمل ہو، اور وہ تمام تر صورتحال کو دیکھیں اور وہ سجیسٹ کریں، اگر تو ان کی طبیعت بہتر نہیں ہے تو ان کا علاج باہر سے کہیں سے کروانا ہے تو باہر سے کروایا جائے۔ یہ مطالبہ جو ہے اوور آل سامنے آیا ہے۔ اس کے علاوہ جو دیگر، یہ مثال ہمارے سامنے موجود ہے، میاں محمد نواز شریف کے ذاتی معالج کو بورڈ کے اندر شامل کیا، انہیں ایکسیس دی گئی میاں محمد نواز شریف تک، تو یہ دوہرے معیار آصف علی زرداری کے ساتھ کیوں ہیں؟ کیوں ان کو ڈاکٹر کی ایکسیس نہیں دی جا رہی؟ جی اس حوالے سے اگر حکومت سے بات کی جائے تو حکومت کا موقف یہ ہے کہ جو ایک فورم اپنایا گیا تھا جو سابق وزیراعظم نواز شریف ان کی جانب سے، ابھی تک پاکستان پیپلز پارٹی نے یا آصف جو بلاول بھٹو ہیں ان کے حوالے سے بھی کہا گیا کہ جو جلسوں میں انہوں نے یہ ضرور اس طرح کی باتیں کی ہیں، لیکن کوئی پراپر جو ہے ریکویسٹ کرتے ہیں، تمام تر چیزوں کو وہ دیکھتے ہیں، اس طرح کی کوئی بات جو ہے پراپر فورم پہ نہیں کی گئی۔ یہ حکومتی سطح پر جو ہے وہ ان کا ہیلتھ کا ایک بورڈ بننا ہے جو تمام تر معاملات کو دیکھ رہا ہے، اور وہ حکومت کا ابھی تک موقف یہی ہے کہ ہمارا جو بورڈ ہے وہ بالکل درست طریقے سے کام کر رہا ہے، اگر کسی کو ان کو مسئلہ ہے، اگر ان کے کسی عزیزوں کو کوئی مسئلہ ہے تو وہ ہم سے رابطہ کریں، جس ڈاکٹرز کو کہتے ہیں ہم اس کو شامل کریں۔ آصف علی زرداری کی صحت کے حوالے سے کیا کوئی بورڈ بنا دیا گیا ہے؟ جی بالکل، کہا یہ گیا ہے کہ آصف علی زرداری کے حوالے سے ایک حکومتی سطح پر بورڈ جو ہے تمام تر ان کی صحت کو مانیٹر کر رہا ہے اور دیکھ رہا ہے کہ کون سی جو میڈیسن ہے ان کو دی جا رہی ہے یہ بالکل ان کی صحت کے مطابق ہے یا نہیں ہے، ایک بورڈ جو ہے وہ باقاعدہ طریقے سے کام کر رہا ہے۔ جی بہت بہت شکریہ علی اقبال آپ کا۔ آج پنجاب اسمبلی کے اندر بھی ایک قرارداد پیش کی گئی ہے ان بیماروں کے حوالے سے، تاہم آصف علی زرداری نے صاف جواب دے دیا ہے اپنے وکلا کو، پارٹی رہنماؤں کو، اور اپنے بیٹے بلاول بھٹو زرداری کو۔ ان کا کہنا یہ تھا کہ وہ عدالت کے ساتھ رجوع نہیں کریں گے، ان کا کہنا یہ تھا میں دیکھنا چاہتا ہوں حکومت کیا کر سکتی ہے اس حوالے سے اور کیا کرے گی میرے ساتھ، میں ان کے معاملات پر نظر رکھے ہوئے ہوں۔ بیرسٹر اسلم شیخ صاحب، ایک جانب آپ میاں محمد نواز شریف کو ذاتی ڈاکٹر کی ایکسیس دے دیتے ہیں، جبکہ دوسرے جانب آصف علی زرداری کو یہ سہولت نہیں دی گئی، کیا وجہ ہے؟ کیا میاں محمد نواز شریف نے ذاتی ڈاکٹر کے لیے عدالت سے رجوع کیا تھا؟ جی بالکل ایسا ہی ہے، یہ بھی اپنا آپ کہہ سکتے ہیں تقریباً 3 ماہ پہلے ریٹ پٹیشن فائل کی گئی تھی ڈاکٹر عدنان کے حوالے سے کہ جی ان کو ایکسیس جیل میں نہیں دی جا رہی، تو ایک اسپیشل آرڈر پاس ہوا تھا اس کے اوپر کہ قانون یہ کہتا ہے کہ اگر مریض کی صورتحال ایسی ہو کہ اس کو ایک جنرل جی پی جو ڈاکٹر ہے وہ اگر نہیں چیک کر سکتا تو اس کا اسپیشلسٹ ڈاکٹر جو اس کی چوائس کا ہے وہ اس کو دیا جا سکتا ہے۔ زرداری صاحب کا مسئلہ کچھ ڈفرینٹ ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ چونکہ پہلے بھی وکلا کی اپنی ٹیم کی امداد لینے کے لیے انکار کر چکے ہیں، عدالتوں سے رجوع کرنے کے لیے انکار کر چکے ہیں، وہ ان سارے معاملات میں جو ہے بالکل اپنی پوزیشن لیے ہوئے ہیں، اب وہ یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ میاں نواز شریف کا کیس کس ڈگر پہ جاتا ہے، ان کے معاملات میں انصاف مکمل ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، تو اس کے بعد وہ اپنا جو ہے موقف پیش کریں گے
क्योंकि वो ये नहीं मोहम्मद नवाज शरीफ का केस तो ऑलमोस्ट सेटल डाउन है। अब जो नैब है उसने इतराज खत्म कर दिया है। नैब का कहना यह है कि ये डिसीजन वजारत दाखिला करे, उनका इस हवाले से कोई अमल दखल नहीं है। तो मेरा ख्याल है कि आज नहीं तो कल मियां मोहम्मद नवाज शरीफ बैरून मुल्क चले जाएंगे, उनको इजाजत मिल जाएगी। अब आसिफ अली जरदारी किस चीज का इंतजार कर रहे हैं, क्या यहां पर सियासत हो रही है या फिर वाकईतन तबी मामला है? जी कहीं ना कहीं पर सियासत तो जरूर है, क्योंकि आप देखते हैं कि दोनों केसेस में मुमासलत काफ़ी ज़्यादा है। इल्ज़ामात दोनों जो मुलजमान हैं कानून की नज़र में वो एक जैसे हैं, और जो सियासी सूरत हाल है वो भी दोनों की एक जैसी है, और बीमारी भी तकरीबन बीमारी। अब सूरत हाल ये है कि अब हुकूमत जो है वो जो एक नारा आपने पहले अर्ज किया जैसे लेकर आए थी कि जी दो नहीं एक पाकिस्तान, और उसके ही नज़रिए में एक पटिशन भी हाईकोर्ट में आ गई है कि जब आप किसी को स्पेशल ट्रीटमेंट देंगे तो वो ट्रीटमेंट सबके लिए एक्सटेंड होनी चाहिए। पूरे पाकिस्तान की जेलों में जो मरीज़ हैं, जो लोग बीमार हैं, जिनको एक आम दवाई लेने की एक्सेस हासिल नहीं है, डॉक्टर की एक्सेस हासिल नहीं है, उनके साथ फिर आप डिस्क्रिमिनेशन किस तरह करेंगे? फिर इस तरह तो ये मामला बिगड़ते जाएंगे। तो ये सारे मामला जो हैं वो इन सारे जो सूरत हाल को गंभीर बना रहे हैं, क्योंकि आप देखते हैं कि अब मीडिया हमारा बहुत वाइब्रेंट है, सोशल मीडिया बहुत एक्टिव है, तो इन सारे मामलों को जब इन तनाजुर में देखा जाता है तो हुकूमत की पोजीशन काफ़ी कमज़ोर हो जाती है, कानून जो है वो बेबस नज़र आता है इन सारे बिग गन्स के सामने। तो ये मामलों को बड़े ही इंतहाई एहतियात से और बड़े ही समझ लें कि काबिल जो वकला की ज़ेर निगरानी ये मामलों चलेंगे तभी ये मामला सेटल डाउन होंगे। अदरवाइज तो ये जो हुकूमती पोजीशन वो कमज़ोर से कमज़ोर तर होती जाएगी और ये सियासी मामला जो है वो ज्यादा खतरनाक सूरत हाल। शेख साहब का कहना यह है कि कानून बेबस नजर आता है। कानून अगर चाहे बेबस है लेकिन हमारी अदालतों ने फैसले मेरिट के ऊपर दिए हैं, जो उनको मेडिकल रिपोर्ट्स दी गई, जो कानून हमारी पार्लियामेंट ने बनाए वो अदालतों के सामने रखे गए, और फिर जो इतराजात करने थे नैब की जानिब से या हुकूमत की जानिब से वो इतराजात नहीं किए गए, और अब ये कहा जा रहा है दो नहीं एक का पाकिस्तान होगा। अगली कहानी की तरफ आपको लिए चले। अगली कहानी का ताल्लुक सबका दो कहानियों के साथ लिंक्ड है, यानी फरदौस आशिक अवान और गुलाम सरवर अवान की कहानी। फरदौस आशिक अवान और गुलाम सरवर अवान को तौहीन अदालत के नोटिस जारी हो चुके हैं, और आज डरी सहमी फरदौस आशिक अवान आज अदालत के रूबरू पेश हुई। उन्होंने कहा कि वो माफी मांग चुकी हैं, जबकि गुलाम सरवर अवान को तो आज ही ताजा तौहीन अदालत का नोटिस मिला है। अदालत का कहना यह है कि इन दोनों रहनुमाओं ने अदालती फैसले को मुतनाजा करने की कोशिश की है। उन्होंने यह तासुर देने की कोशिश की है कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का जो जमानत का मामला है उसमें कहीं ना कहीं कोई डील का मामला है। यह वो तासुर था जो अदालत ने लिया इनके बयानात से। हमारे साथ अलादाद सदीकी मौजूद हैं, उनसे आज की रुदात जान लेते हैं। जी अलादाद जी, वजीर आजम की मामून खसूसी फिरदौस आशिक अवान ने तौहीन अदालत केस में अपना तहरीरी जवाब अदालत में जमा कराते हुए एक बार फिर माफी मांग दी है। फिरदौस आशिक अवान की जानब से जमा कराए गए जवाब में एक बार फिर गैर मशरूत माफी मांगते हुए कहा गया है कि अदालत और जजेस से मुतल्लिक 29 अक्टूबर के अपने रिमार्क गैर मशरूत तौर पर वापस लेती हूँ और गैर मशरूत माफी मांग कर खुद को अदालत के रहम करम पर छोड़ती हूँ। जवाब के मतन में फिरदौस आशिक अवान ने शोकाज नोटिस वापस लेने की इस्तदा करते हुए कहा है कि प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान मुझसे टारगेट के सवाल किया गया, जवाब देते हुए मैंने कहा हफ्ते के दिन समाज का दीगर शाहिदीन को भी फायदा होगा। मजीद कहा कि हफ्ते के दिन समाज से जहर इंतवा केसेज में आम शाहिदीन भी मुस्तफीद हो सकेंगे। जवाब में वजाहत देते हुए कहा गया है कि प्रेस कॉन्फ्रेंस सिर्फ नवाज शरीफ के जहर इंतवा केस से मुतालिक नहीं थी, प्रेस कॉन्फ्रेंस नवाज शरीफ के फेयर ट्रायल का मुतासर करने के लिए भी नहीं थी। मेरा कहने का मकसद ये था कि अदालत नवाज शरीफ को खुसूसी रिलीफ दे रही है, अदालत समझती है कि केस पर असरअंदाज होने की कोशिश की तो गैर मशरूत माफी मांगती हूँ। दूसरी जानब इस्लामाबाद हाईकोर्ट में वफाकी वजीर गुलाम सरवर खान के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई के लिए दरख्वास्त पर सवात हुई और इस मौके पर फिरदौस आशिक अवान भी अदालत के रूबरू पेश हुई। वफाकी वजीर फिरदौस आशिक अवान का मामला तो हो गया, ये बताइए कि गुलाम सरवर अवान पर क्या इल्जामात हैं, क्या नोटिस जारी किया गया, अदालत का कहना क्या है?
جی وفاقی وزیر غلام سرور کے خلاف درخواست گزار کے وکیل جہانگیر جدون نے موقف اپنایا کہ ایک طرف حکومت ڈیل سے انکاری ہے اور دوسری جانب وفاقی وزیر ڈیل کا کہہ رہے ہیں. اس بیان سے وفاقی وزیر نے عدالت میں زیر سماعت کیس پر اثر انداز ہونے کی کوشش کی. دوران سماعت عدالت نے فردوس عاشق اوان کو روشن پر طلب کر کے استفسار کیا کہ یہ بہت سنجیدہ معاملہ ہے اور آپ بتائیں کہ وزیر نے ایسی کوئی بات کی یا نہیں. اس پر ماؤں نے خصوصی کا کہنا تھا کہ اگر وفاقی وزیر نے ایسا کہا تو یہ بات وزیر اعظم کے نوٹس میں لائی جائے گی اور عدالت میں آئندہ سماعت پر وفاقی وزیر جو ہیں غلام سرور خان ان کو ذاتی طور پہ طلب کیا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو اس ان کے پروگرام کے حوالے سے سیریز تھی وہ بھی طلب کی گئی ہیں اور آئندہ سماعت پر جو غلام سرور خان ہے وہ ذاتی طور پر پیش ہوں گے. جی بہت بہت شکریہ آپ کا. عدالت مکمل طور پر آزاد ہے کہ وہ ان لوگوں کی معافی قبول کرتی ہے یا سزا دیتی ہے اور عدالتیں یقیناً میرٹ کے اوپر فیصلہ کرتی ہیں, لیکن عدالتوں کے اندر ایک رحم بھی موجود ہوتا ہے, اس رحم کے تحت وہ کچھ بھی فیصلہ کر سکتی ہیں. بیرسٹر اسلم شیخ صاحب, کیا نظر آتا ہے, کیا سزا متوقع ہے, معافی بھی ہو سکتی ہے, کم سے کم سزا کیا ہے توہین عدالت کی اور میکسیمم پلنٹی کیا ہے, اور کیا وزارت کے پورٹ فولیو بھی ان سے چلے جائیں گے اگر سزا ہوئی تو؟ جی ہاں, اگر سزا ہوتی ہے تو پھر ڈیفینیٹلی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آرٹیکل 263 کے تحت یہ چونکہ سزا یافتہ ہو جائیں گے, وہ خواہ ایک منٹ کی سزا ہو یا ایک روپیہ کی سزا ہو یا جرمانہ ہو, تو ان کو یہ سزا جو ہے وہ پھر ان کے پورٹ فولیو کے مطابق ان کے ساتھ نہیں چل سکے گی اور ان کو جو نااہلی کا سامنا کرنا پڑے گا. لیکن صورتحال آپ دیکھیں کہ کس قدر یہ غیر سنجیدگی سے بیانات دیتے ہیں. آپ دیکھیں کہ جس بھی پورٹ فولیو کا وزیر ہے وہ اپنے اپوزٹ پورٹ فولیو میں جا کر مداخلت کرتا ہے اور وہاں پر جا کر عدالتی کاروائیوں میں وہ اپنے مختلف قسم کے بیانات داغ رہا ہے. آپ نے سب سے انٹرو میں شروع میں چلایا کہ وفاقی وزیر جو سائنس اینڈ ٹیکنالوجی ہیں ہمارے فواد چودھری صاحب, وہ بیانات دے رہے ہیں, وہ تو خود بہت بڑے سائنسدان ہیں. جی ہاں, تو وہ بیانات دے رہے ہیں. غلام سرور غالباً وزیر پیٹرولیم ہیں, وہ بیانات دے رہے ہیں. جی ہاں, اور اب دیکھیں کہ فردوس عاشق اوان, اب ان کو چونکہ ان کے ذمے ہیں یہ ہے کہ یہ اطلاعات و نشریات کی ان کے پاس پورٹ فولیو ہے, تو ان کو بہت زیادہ محتاط ہونا چاہیے اور رہنا چاہیے, اور یہ ہی سارے بیانات کی ذمہ دار ہیں. اور اس قسم کے ذمہ دار لوگ بھی غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کریں گے تو میرے خیال سے ان لوگوں کے ساتھ معافی نہیں ہونی چاہیے, کیونکہ اس قسم کی مثالیں بنیں گی تو آئندہ باقی وزراء اور آنے والی حکومتوں میں جو وزراء ہوں گے اور جو ذمہ دار لوگ ہوں گے وہ ان ذمہ داری کا مظاہرہ کریں گے. ہمارے پاس مثال موجود ہے کہ عدالتی حکم عدولی یا ان بیانات کے اوپر عدالتیں جو ہے وہ سنجیدگی سے. کراچی کے وکیل بھی تھے, سینیٹر بھی تھے, پی ایم ایل این نہال ہاشمی صاحب, نہال ہاشمی صاحب ان کو ڈسکوالیفائی کیا گیا. اسی قسم کا معاملہ تھا جب 5 سال کے لیے ڈسکوالیفائی ہو گئے اور ابھی تک ڈسکوالیفیکیشن چل رہی ہے ان کی. تو اب یہ معاملات جو ہیں کہ ان جس قدر یہ سینئر پورٹ فولیو میں ہوتے ہیں اور ذمہ داری کے ساتھ ان کو ان کی حیثیت ہوتی ہے, اسی طرح ان کے اوپر ابلیگیشن ہوتی ہے کہ یہ معاملات کو بڑے ہی سوچ سمجھ کر بیان کریں, ان کے اوپر بیانات جو ہیں وہ قانون کے دائرے میں رہیں اور عدالتی احترام ملحوظ خاطر رکھیں. لیکن دیکھا یہ کہ اس کے برعکس کیا ہے ہمیشہ, جس کی جتنی بڑی ذمہ داری ہے اس کا احتساب اتنا ہی سخت ہونا چاہیے. یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ وزیر اعظم نے کہا تھا جب وہ اپوزیشن کے اندر تھے. اب دیکھتے ہیں کہ بڑی ذمہ داری والے جب قانون کے خلاف بات کریں گے, جب توہین عدالت کریں گے تو ان کو سزا ملے گی یا معافی ملے گی. معافی مل جائے بہت اچھا ہے, لیکن اگر سزا ملے تو ایک معیار بنے گا, ایک مثال بنے گی. اینڈ آئی ہوپ کہ ہماری عدالتیں اپنی عدالتوں کے وقار کو مد نظر رکھتے ہوئے فیصلہ کریں گی. وقت تو ایک بریک کا, بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو آپ کو گیلانی خاندان کی کہانی سنائیں گے. گیلانی خاندان کے خلاف کیا کاروائی ہو رہی ہے, گیلانی خاندان کا کیا کہنا ہے, آپ کو بتائیں گے. وقت تو ایک بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین, لیے چلتے ہیں آپ کو مظفر گڑھ جہاں پاکستان پیپلز پارٹی اور ضلع انتظامیہ کے درمیان معاملات الجھے ہوئے ہیں. رکن صوبائی اسمبلی سابق وزیر اعظم کے صاحبزادے علی حیدر گیلانی کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا ہے. یہ مقدمہ کیوں درج کیا گیا, پاکستان پیپلز پارٹی کا پوائنٹ آف ویو کیا ہے, جان لیتے ہیں اپنے رپورٹر بلال یوسف سے. جی یوسف. ہاں جی بالکل, ایسا بتاتے چلوں کہ 8 نومبر کو جو ہے بلاول بھٹو کے جلسے کے دوران جو ہے ڈی پی او مظفر گڑھ اور علی حیدر گیلانی کے درمیان جو درج کلامی کا معاملہ ہے, سابق وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی کے صاحبزادے علی حیدر گیلانی کے خلاف جو ہے تھانہ سول لائن مظفر گڑھ میں جو ہے مقدمہ درج کر دیا گیا ہے. مقدمہ جو ہے 16 ایم پی او کے تحت جو ہے درج کیا گیا ہے, جبکہ 3 نیوز کو موصول ہونے والی
फुटेज में पुलिस और अली हैदर गिलानी के दरमियान होने वाली तलख कलामी के जो है मनाजिर वाजे तौर पर देखे जा सकते हैं, जबकि FIR में जो है अली हैदर गिलानी समेत जो है 4 नामजद और 7 नामुम अफराध को शामिल किया गया है, जबकि पुलिस का कहना है कि बिलावल भुट्टो के मुजफ्फरगढ़ जलसे में अली हैदर गिलानी ने जो है कार सरकार में मुदाखलत की थी, जबकि अली हैदर गिलानी ने DPO मुजफ्फरगढ़ सादिक अली जोगर और पुलिस एहलकारों को संगीन नतीजे की धमकियां दी थी, जबकि पीपल पार्टी के जो है विलय क्यादत का कहना है कि हमारे जो जलसे के दौरान काफले आए थे जिस पर जो है मुजफ्फरगढ़ पुलिस ने उन काफलों को जो है जलसे में शमूलियत पर रोक दिया था। जी यूसुफ ये बताइए कि मुकदमा दर्ज हो गया, क्या गिलानी साहब को गिरफ्तार कर लिया गया, हथकड़ियां पहना दी गई या नहीं? जी साहब अभी तक जो है मुकदमा ही दर्ज हुआ है, लेकिन अभी तक जो है गिलानी साहब को जो है कोई भी कार्रवाई अमल में नहीं ली गई और ना ही किसी न्यायालय को गिरफ्तार किया गया है। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, हम कोशिश करेंगे कि हमारा राबता हो सके अली हैदर गिलानी के साथ भी, ताकि उनका नुक्ता नज़र भी तफसील के साथ सामने आ सके। उतनी देर तक हम अपने लीगल एक्सपर्ट की जानिब जाते हैं। बैरिस्टर साहब, मुकदमा दर्ज किया गया है 353, 186, 506B, 148 एंड 149 ताज़ीरात पाकिस्तान के तहत। आपने फुटेज देख ली है, इस फुटेज की रोशनी में आप हमें बताइए कि क्या ये दफात लगती हैं? मैंने जो अग्रेसिवनेस देखा है गिलानी साहब के मामले में, आप फुटेज में नज़र आ रहा है, तो ये किसी भी सूरत में पुलिस के मामले में ऐसा नहीं होना चाहिए। ये लोग, जैसे मैं पहले कह रहा था कि बड़े ज़िम्मेदार लोग हैं, इन्हें हमेशा सब्र का दामन जो थामे रखना चाहिए, कानून को एहतराम करना चाहिए। पुलिस को अगर ये लोग एहतराम की नज़र से नहीं देखेंगे, पुलिस को अगर ये एहतराम नहीं देंगे, मामला कुछ भी हो, इन्होंने कहा कि सियासी मामलों में मुदाखलत हुई है, कुछ भी हो, लेकिन ये अपने आप को कंट्रोल में रखेंगे और उसके बाद ये कोई रिएक्शन करेंगे। कानून के दरवाजे इनके लिए खुले हैं और बड़े स्पेशल कानून इनके लिए हर वक्त मौजूद होते हैं, लेकिन अगर ये ऑन दी रोड और बिफोर पब्लिक पुलिस के साथ उलझेंगे तो आप समझ सकते हैं कि पुलिस की इज्जत और तौकीर जो है वो कौन कायम नहीं रहेगी, रिट कायम नहीं रहेगी, कौन करेगा? मेरे ख्याल से सही मुकदमा दर्ज किया गया है, कानून का सामना करें और उसमें आप साबित करें खुद को कि ये बेगुनाह है, अदरवाइज सियासी मामलात में। क्या ये फुटेज देखने के बाद इनकी बेगुनाही साबित करने के लिए कोई और चीज मौजूद है, या इनकी ये जो फुटेज है ये काफी है इनका जुर्म साबित करने के लिए? नहीं, मामला ये है कि यहाँ पर सिर्फ ये बहस और तकरार हो रही है, क्योंकि अब जो दफात लगाई गई हैं उनके अंदर धमकी जो है वो अब 506B लगी गई है, 353 लगी है, जिसके अंदर ये है कि किसी पुलिस ऑफिसर की जो इज्जत और तकरीम के खिलाफ कोई बात करना या उनकी वर्दी को हाथ लगाना, तो ये देखा जाएगा कि कोई ऐसी गवाहियां पुलिस के पास मौजूद हैं या नहीं, या पुलिस ने भी अपने इख्तियार से तजावज़ किया है। तो ये मामलात हैं कि पुलिस के जो सीनियर अफसर, यहां आपको रोकना चाहूंगा कि अगर पुलिस अपने इख्तियार से तजावुज करती है, क्या तब किसी शहरी को ये इख्तियार है कि उसके साथ सख्त जुबान में बात कर सके, उसका गिरेबान पकड़ सके, गालम गलोच उसके साथ कर सके? नहीं, बिल्कुल नहीं, तब भी नहीं। पुलिस अगर अपने इख्तियार से तजावज करती है तो पुलिस ऑर्डर 2002 उसकी तमाम दफा जो इसी मामलात पर हैं कि पुलिस के जो इख्तियार हैं उनको कानून ने एक दायरे के अंदर रखा हुआ है। पुलिस के जो मामलात हैं उनको देखा जाएगा, सीनियर हाई ऑफिशियल के पास कंप्लेंट जा सकती है, अदालतें मौजूद हैं कि जब आप इस किस्म के मामलात पुलिस इन्वॉल्व होगी तो उनको भी उसी तरह देखा जाएगा जिस तरह आम शहरी को किसी भी जुर्म में देखा जाएगा। तो ये कानून का दरवाज़ा उन्हें उस वक्त खटखटाना चाहिए था, लेकिन हमारे यहाँ आप जानते हैं कि सियासी मामलात जो हैं उनके अंदर इस किस्म की ऊंच नीच नज़र आती है हमेशा से। तो ये भी ये जो दफात लगाई गई हैं ये काबिले जमानत हैं, इंक्लूडिंग 16 MPO, 506B? नहीं, इसमें दो जो हैं वो नाकाबिले जमानत हैं और 148 और 149 जिसमें अनलॉफुल असेंबली है, क्योंकि शायद उन्होंने उस वक्त ऑर्डर किया हो, क्योंकि पुलिस तो अनलॉफुल असेंबली सिर्फ अली हैदर गिलानी तो उन्होंने नहीं की, बल्कि वहां पर बिलावल भुट्टो जरदारी गए थे, बड़ा जलसा हुआ था, फिर तो उनके खिलाफ भी मुकदमा दर्ज होना चाहिए। ये उस वक्त होगी जब पुलिस वाला कोई ऑर्डर करता है कि आप यहाँ पर इकट्ठे ना हो या आप यहाँ से फौरी तौर पर चले जाएं, मुंतशिर हो जाएं, और ना किया जाए तो पुलिस डिसऑर्डर जो आप समझ लें उनके हुक्म का डिसऑर्डर है, डिसोबीडियंस है, तो उस वक्त उस नाजर में उन्होंने लगाई है। और ये चूंकि एक जत्था था तो फिर जो भी मौजूद होंगे उस असेंबली में वो सारे उसमें इन्वॉल्व होंगे, जिनमें नामालूम अफराद के नाम भी रखे गए हैं। तो अब ये देखा जाएगा कि इसमें एविडेंस आती क्या है, और सबसे पहले तो ये है कि गिरफ्तारी अमल में भी आती है या नहीं, या ये उसी तरह जो कानून के रखवाले खुद ही कानून के साथ खिलवाड़ करेंगे।
अमूमी तौर के ऊपर देखने में तो ये आया है कि जब बड़े लोगों के खिलाफ सो कॉल्ड कह लीजिए, इन्वर्टेड कॉमर्स में कह लीजिए, वाक्यातन कह लीजिए, ये आपकी समझ के ऊपर है, जब इन बड़े लोगों के खिलाफ मुकदमात होते हैं तो इनकी जमानतें भी फौरी हो जाती हैं, जबकि आम आदमी जो है इस किस्म के मुकदमे के अंदर फंस जाए तो साल हा साल वो अदालतों के दरवाजे खटखटाता रहता है और जमानत नहीं मिलती। और जमानत होने की जो बुनियादी वजूहत बताई जाती हैं वो ये है कि इस्तगासा अपना केस प्रॉपर अंदाज के अंदर प्लीड नहीं करता, अपने गवाहान अपने शवाहद अदालतों के सामने नहीं लाता और अदालतों को मजबूरन जमानत और बरियत के फैसले देने पड़ते हैं। अगली कहानी का ताल्लुक आम आदमी के साथ है। किस तरह महंगाई का तूफान गर्म है इस मुल्क के अंदर, बुनियादी अशियाए जरूरियां इस कदर महंगी हो गई हैं, दूसरी जानिब वजीर आजम हर दूसरे तीसरे रोज ये कह देते हैं कि नोटिस ले लिया गया है, इससे बड़ा जुर्म शायद पाकिस्तान की तारीख के अंदर नहीं होगा कि पाकिस्तान के आवाम को महंगाई के हवाले कर दिया गया है। यह सिर्फ मौजूदा हुकूमत ने नहीं बल्कि सबका अदवार के अंदर भी होता रहा, लोगों की आमदन वहीं पर है लेकिन महंगाई का तूफान उनको घेरे हुए है, खाने पीने की अशिया हो और जबकि दीगर मामलात के अंदर भी यूटिलिटी बिल्स को ले लें, बच्चों की फीसों के मामलात देख लें, आसमान को छूती हुई महंगाई गरीबों का सांस बंद किए हुए है। इस वक्त हमारे रिपोर्टर कराची से हमारे साथ राजा इमरान मौजूद हैं। राजा इमरान ने आज मार्केट का भी विजिट किया है, उनसे जान लेते हैं कि लोगों का क्या कहना है, क्या इस महंगाई ने उनकी जुबान बंद तो नहीं कर दी या फिर लोग वावेला कर रहे हैं। जी राजा इमरान जी, बिल्कुल भाई साहब, महंगाई का एक तूफान बरपा हुआ है, इस हवाले से बिलखसूस सब्जियों की जो बात की जाए उसमें टमाटर जो है सर फहरिस्त है और टमाटरों ने जो है टमाटर की कीमत की अगर बात की जाए तो वो ट्रिपल सेंचुरी कर चुकी है, 300 से ऊपर जो है उसका रेट जा चुका है और एक किलो का रेट 300 है, जबकि इसके अलावा दीगर सब्जियों की अगर बात की जाए तो बिलखसूस टमाटर मिर्च ये भी 250 के करीब जो है रेट जो है इससे पहुंच चुके हैं। तो इस हवाले से अगर शहरियों की बात की जाए, क्योंकि मुख्तलिफ मार्केटों का हमने विजिट किया और हमने देखा कि एक तो खरीदार बहुत कम नजर आए, जो खरीदार नजर आ रहे थे वो तमाम के तमाम लोग रेट पूछते हुए नजर आ रहे थे, विंडो शॉपिंग हो रही थी, लेकिन इस हवाले से इंतहाई वो हुकूमत पे हुकूमत को जो है वो तनकीद का निशाना बनाते हुए बता रहे थे। उनका कहना ये था कि गरीबों के लिए एक ही इशारा ये था कि वो आम हालत में सब्जी को अफोर्ड कर लेते थे, लेकिन अब महंगाई की इंतहा हो चुकी है, टमाटर 300 रुपये जो है वो किलो हो गए हैं, इसके अलावा प्याज और दीगर जो जरूरियात की इस्तेमाल की चीजें जो है वो हर एक आदमी गरीब हो या अमीर हो वो इस्तेमाल करता है, अगर प्याज की बात की जाए तो 120 रुपये किलो है, टमाटर जो है वो 250 रुपये किलो है, मिर्च जो है 80 रुपये पाव है, और मजे की बात यह है कि अब दुकानदार जो है शहरियों को वो किलो का रेट नहीं बताते, वो हमेशा जो जो भी शहरी जाते हैं खरीदारी के लिए उनको पाव का रेट बताते हैं ताकि शहरी भी मुश्किल नहीं हो या वो सुन के एकदम से उन्हें कोई झटका ना लगे। हमारे लाहौर में इस सूरत हाल को काबरमेंट कहा जाता है। बिल्कुल, इस हवाले से अगर जाए जो अदारे जो है कंट्रोल करते हैं रेट्स को, इस हवाले से बिल्कुल गैर फाल नजर आते हैं, किसी भी दुकानदार के पास कोई भी लिस्ट हमें अवेलेबल नहीं थी, अगर दुकानदारों से हम बात करते थे तो दुकानदार इस हवाले से ये उनका कहना था कि मंडी से चीजें महंगी आ रही हैं तो हम महंगी बेच रहे हैं, लेकिन किसी भी दुकानदार के पास कोई भी रेट लिस्ट नहीं थी। और यहाँ पर बहुत बहुत शुक्रिया राजा इमरान आपका, आपने हमें एक ओवरऑल व्यू दे दिया है। बैरिस्टर साहब, ये प्राइस कंट्रोल कमेटियां क्या करती हैं, हुकूमतों का क्या किरदार होता है, और आप खुद लाहौर के रहने वाले हैं, गवर्नमेंट सी नहीं महसूस हो रही? बिल्कुल ऐसा ही है, आप चूंकि हमारा पब्लिक से इंट्रैक्शन रहता है आपका रहता है, तो मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि आवाम इस कदर परेशान है, तकरीबन 30 से 40% तक ओवरऑल हर चीज़ में महंगाई हो चुकी है, लोगों की तनख्वाहें उसी जगह खड़ी हैं, लोगों की आमदनी उसी जगह खड़ी है, तो इस तरह मामलात जो हैं बहुत ही संगीन नौयत की तरफ जा रहे हैं, जो आम तबका है सफ़ेद पोश है वो इंतहाई बुरे हालात में ज़िंदगी गुजार रहा है, और हुकूमत की तरफ से ना तो कानून नाफिज करने वाले इदारे जिनकी ये जिम्मेदारी है, और एक स्पेशल प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट की अथॉरिटी जो है वो ज़िले सतह पर मौजूद है वो इनअफेक्टिव है, कोई काम नहीं कर रही। उसके अलावा प्राइस कंट्रोल कमेटियां तहसील की सतह पर, डिस्ट्रिक्ट की सतह पर और डिवीज़न की सतह पर मौजूद हैं, वो कोई काम नहीं कर रही, और ना ही हमारे बलदियाती इदारे इन एक्शन हैं,
उनके पास इख्तियार हैं। हुकूमती किरदार क्या होता है, कमेटियां बना देने के बाद क्या मामला खत्म हो जाता है, या इससे आगे भी हुकूमत का कोई किरदार होता है? ज़िले हुकूमतों का क्या किरदार है जो इनफेक्टिव है, सूबाई हुकूमतें क्या करती हैं, वफाकी हुकूमत का इस हवाले से क्या किरदार होना चाहिए? कानून के मुताबिक ये बैरिस्टर असलम शेख से जानेंगे, लेकिन इस वक्त हमारे रिपोर्टर अली इकबाल हमारे साथ मौजूद है, कुछ लाहौर की सूरत हाल उनसे जान लेते हैं। जी अली इकबाल, क्या सूरत हाल है महंगाई की लाहौर की? ये टमाटरों ने लाहौरियों का बुरा हाल कर दिया। जी बिल्कुल राय साहब, सूरत हाल महंगाई की ये है कि जो टमाटर है वो कल कुछ मार्केटों में 400 रुपए फी किलो तक फरोख्त होता रहा, जब हुकूमत अरे अल्लाह अल्लाह क्या फरमा रहे हैं आप, फी किलो 400 रुपए तक फरोख्त होता रहा। जब मीडिया ने हुकूमत को इस चीज को दिखाया और मीडिया एक्टिव हुआ, तो उसके बाद आज की सूरत हाल ये है कि सुबह से कई मुकदमा दर्ज हो चुके हैं, लोगों को अरेस्ट किया गया, जुर्माने किए गए, और फौरी तौर पर ये हुकूमत जरा सी भी एक्टिव हुई है तो उसका नतीजा ये निकला है कि 200 रुपए के जी तक कीमत आ गई है। मसला ये है कि जब मीडिया की आंख दिखाती है तभी हुकूमत एक्टिव होती है, तो सबसे बड़ा मसला इस महंगाई का अगर बात की जाए तो ये बिल्कुल तो लेकिन 200 रुपए रेट भी तो जस्टिफाइड रेट नहीं है। क्या बाकी अशिया खुर्दोनोश सब्जियां जो है वो ठिकाने पर है? राय साहब ओवरऑल जो है तमाम चीजें महंगी जरूर हैं, और मार्केटों में भी जब अभी हम जाते हैं तो सब लोग इकट्ठे हो जाते हैं, मुख्तलिफ किस्म की जो तब्दीली के हवाले से बातें करते हैं वो भी करते दिखाई देते हैं, लेकिन महंगाई का जो इससे सबसे बड़ा इशू है जो हमें समझना चाहिए वो होता ही है, जो महंगाई कंट्रोल करना होता है वो प्राइस कंट्रोल कमेटियां जो है वो हुकूमत जो भी आती है बरसरे इख्तियार पहले प्राइस कंट्रोल कमेटियां बनाती है, उसमें अपने लोगों को अकोमोडेट भी करती है और वो चेक करते हैं कि क्योंकि वो जिम्मेदार होते हैं जाकर वहाँ पे महंगाई कंट्रोल है नहीं है, जो नस नामे रखे गए उसी पे सेल हो रहा है कि नहीं, लेकिन इस हुकूमत की अभी आपस की जो लड़ाइयां हैं वो खत्म नहीं हो पाई, जिसकी वजह से प्राइस कंट्रोल कमेटियां अभी तक जो है 13 माह गुजर जाने के बावजूद नहीं बन सकी, जिसकी इंतहाई अफसोसनाक सूरत हाल है कि 13 माह गुजरने के बावजूद प्राइस कंट्रोल कमेटियां नहीं बन सकी, हुकूमत के अपने इख्तलाफात अपने वर्कर्स के दरमियान इत्तफाक राय नहीं हो सका, क्योंकि ये नशिस्तें ये पोस्टें ये ओहदे सियासी रिश्वत के तौर के ऊपर दिए जाने हैं, काश के ये ओहदे मेरिट के ऊपर दिए जाते। अली इकबाल, वो जो अराकीन कौमी व सूबाई असम्बली की और वजीर आला की तनख्वाहों के हवाले से इमरान खान ने नोटिस लिया था, इमरान खान का कहना था कि ये फौरी तौर के ऊपर वापस लिया जाए 300% इजाफा, उसका क्या बना था? बिल्कुल राय साहब, वो वजीर आला ने ख्वाहिश जरूर की थी, उसके नतीजे में सिर्फ ये हुआ था कि जो वजीर आला की अपनी जो बरात थी जो कि उन्होंने एक नई चीजें ऐड की थी, अगर 6 माह कोई भी वजीर आला रह रहे तो उसके लिए परमानेंट घर होगा, ता हयात जो है उनको तमाम फैसिलिटीज मिलेंगी, फिर वो चीजें निकाल के तनख्वाहें जो है ऑपोजिशन और हुकूमत ने मिली भट के साथ सबने एक मुतफिक होकर जो है तनख्वाहों में इजाफा कबूल कर लिया था, और उसका किसी को कितना इजाफा किया गया है? के करीब जो 150% के करीब जो है वो इजाफा 150% इजाफा, यानी कि जिसकी तनख्वाह 50,000 थी उसकी तनख्वाह 1.5 लाख कर दी गई, जिसकी तनख्वाह 1.5 लाख थी वो 3 लाख से ऊपर चला गया। जी बिल्कुल ऐसे ही है, और इस पे किसी को कोई इतराज नहीं हुआ, किसी सियासी जमात को कोई इतराज नहीं हुआ, और किसी को आवाम का कोई जो ख्याल इस मौका बहुत बहुत शुक्रिया अली इकबाल, आपका बुनियादी तौर के ऊपर ये अशराफिया से ताल्लुक रखने वाले ये असेंबलियों के अंदर बैठने वाले एक क्लब के साथ ताल्लुक रखते हैं, अशराफिया क्लब कह दें उसे आप हाई क्लास कह दीजिए, लेकिन गरीब आदमी का किसी को दुख नहीं है। अपनी तनख्वाहों के अंदर हमारे नुमाइंदगान ने जिनका काम यह है कि असेंबली में जाकर हमारी आवाज बने, अपनी तनख्वाहों के अंदर 150% इजाफा करवा लिया, और वो तब्दीली वाले खान साहब वो तब्दीली वाले वजीर आजम जिन्होंने ये नोटिस लिया था कि ये नहीं होना चाहिए फौरी तौर के ऊपर ये बिल वापस लिया जाए, वो भी अब खामोश हैं, क्योंकि वो बिल वापस गया, आवाम ने उनकी जो है वो बहुत ज्यादा तारीफ की, और उसके बाद वो बिल दोबारा असेंबली के अंदर लाया गया और तनख्वाहों के अंदर इजाफा कर लिया गया। ये किस किस्म की तब्दीली है जो गरीब को रौंदे चली जा रही है, उसके पेट के ऊपर लाते मार रही है, उनके बच्चों का रिस्क छीन रही है? बैरिस्टर साहब क्या कहेंगे आप, प्राइस कंट्रोल कमेटियां तहाल नहीं बन सकी क्योंकि वो रिश्वत के तौर के ऊपर किसी ना किसी को दी जानी थी? जी, जैसा कि हमारे नुमाइंदे ने बताया कि हुकूमती आपस की लड़ाइयाँ ख़त्म नहीं हो रही, और ये जो अफेक्टिव जो अहदे हैं ये किसी को दिए नहीं गए, को जो प्राइस कंट्रोल कमेटियाँ हैं उनकी तश्कील नहीं हो सकी, लेकिन मेरा ये सवाल बुनियादी तौर पर यह है कि प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट मौजूद हैं,
वो कहाँ है, इंतजामिया जिले इंतजामिया कहाँ आज है? कुछ चलान हुए हैं थोड़े बहुत, जी थोड़े बहुत चलान, वो एक खबर बनेगी, उसके बाद ये मामलात खत्म हो जाएंगे। हुकूमत जो है, हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब जो चीफ एग्जीक्यूटिव हैं, वो अपना रियासत मदीना की तकरार किए हुए हैं कि क्या ये रियासत मदीना में इस तरह होगा कि लोग भूख मरेंगे, लोग अपने घरों के मामलात नहीं चला सकेंगे, बिजली पानी गैस के बिल अदा नहीं कर सकेंगे। तो ये उन्हें सोचना चाहिए कि ये किस किस्म की रियासत मदीना बनाना चाहते हैं। क्या इन्हें हज़रत उमर का दौर याद नहीं है कि जब वो उन्होंने फरमाया था कि कुत्ता भी अगर मर जाता है रियासत मदीना में तो उसका ज़िम्मेदार उमर होगा। तो इन्हें एहसास होना चाहिए कि लोग भूख से मर रहे हैं, लोग अपने मामलात में इंतहाई कदम उठाने पर मजबूर हो रहे हैं, खुदकुशियाँ हो रही हैं मुल्क के अंदर, लेकिन ये सिर्फ तकरार करने से काम नहीं होगा, ग्राउंड पर आकर रियलिटीज़ में आके काम करना पड़ेगा, कानून को एक्शन लेना पड़ेगा, तब ये जाके मामला दुरुस्त होंगे, अदरवाइज तकरीरें तो बहुत खूबसूरत फरमाई जा रही हैं। हमारे साथ आसिफ शाह मौजूद हैं, इस्लामाबाद से उनका ताल्लुक है, इक्तदार के शहर के अंदर सूरत हाल क्या है उनसे जानते हैं। जी आसिफ शाह जी, राय साहब देखें, महंगाई का तूफान जो है वो तो इस्लामाबाद में इस वक्त इस कदर जारी है कि लोग शदीद परेशान हैं। टमाटर जो है वो आज जो था उसका रेट जो था इस्लामाबाद और रावलपिंडी में वो 180 रुपए किलो था। उसकी बुनियादी वजह ये थी कि टमाटर कह रहे हैं सिर्फ स्वाद से आ रहे हैं, लेकिन दीगर सब्जियां जो है उसकी कीमत किसी तरह भी कंट्रोल नहीं हो रही। प्याज जो है वो 100 रुपए से शुरू हुई थी और जो अब रुकी हुई है तो वो 80 रुपए पर रुकी हुई है। आलू जो था वो कोई 3 रुपए किलो का किसान से नहीं खरीद रहा था, लेकिन इस वक्त इस्लामाबाद में 50 रुपए किलो आलू बिक रहा है। अगर आपने 5 किलो लेने हैं तो वो 250 का बिकेगा। इसी तरह और जो सब्जियों की कीमत है वो भी आसमान को छू रही है। उसकी बुनियादी वजह यह है कि एक तो धरना फैक्टर आ गया, मौलाना फजलुर रहमान का धरना जारी है और बिल्कुल उस जगह पर जारी है जहां पर इतवार बाजार लगता था। इतवार बाजार लगना बिल्कुल बंद हो गया है, लोग शदीद परेशान है। पहले इतवार बाजार जाया करते थे, मंगल बाजार जाया करते थे और जुमा बाजार जाया करते थे। ये 3 दिन वो थे जहाँ से लोगों को सस्ती सब्जी सस्ती अशिया जरूरत जो थी वो मिल जाया करती थी, लेकिन अब हुआ ये है कि क्योंकि धरने की वजह से वो तमाम चीजें बंद है, तो एक तो उन लोगों का रोजगार चला गया, दूसरा जो था महंगाई जो थी वो आसमान। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। अमूमी तौर के ऊपर इन स्टॉल्स के ऊपर एक रेट लिस्ट लगी होनी चाहिए, ये कानूनी जाब्ता है, लेकिन किसी भी दुकान के ऊपर आप मंडी में चले जाइए, परचून फ्रोश के पास चले जाइए, ये लिस्ट लगी हुई मौजूद नहीं होती। और फिर जो कारीगरी की जाती है, जो फनकारी दिखाई जाती है कि इन रेट लिस्टों के अंदर 3 कैटागरीज बनाई जाती हैं, दर्जा अव्वल, दर्जा दोम और दर्जा सोम, लेकिन बदकिस्मती के साथ इस सो कॉल्ड रियासत मदीना के अंदर हमें जो चीज दी जाती है वो दर्जा सोम की होती है और कीमत ली जाती है दर्जा अव्वल की। खुदारा खान साहब, इस तब्दीली की रट से बाज आ जाइए, इस मुल्क के अवाम को वहीं पर रहने दीजिए जहां पर ये थे, इनका गुजारा बेहतर हो रहा था, लेकिन आज तो इनका नाथका बंद कर दिया है। ये कैसी तब्दीली है कि लोगों को सांस लेना दुश्वार हो गया है, एक नवाले के लाले पड़ गए हैं, महंगाई इस कदर बढ़ चुकी है कि आप खुद कंट्रोल करने से कासिर हैं, आपकी कमेटियां इनफेक्टिव हैं, आपके मजिस्ट्रेट काम नहीं कर रहा है, और जखीरा अंदोज हो और सरमायादार हो गरीब आवाम की खाल उतारने के लिए हर वक्त जो है वो मशगूल नजर आते हैं। प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ चाहता है, अपने मेजबान राय हसनैन को इजाजत दीजिए और अपना बहुत सा ख्याल रखिए, क्योंकि आप ही तो हैं पाकिस्तान।